ਇਸ ਮੁਹੱਲੇ 'ਚ ਇੱਕ ਮਲੰਗ ਫਿਰਦਾ ਹੈ ਉਹ ਬਾਬਾ, ਉਹਦੇ ਹੱਥ 'ਚ ਅਲਮ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਕੱਪੜੇ ਜਿੰਨੇ ਫੱਟੇ ਪੁਰਾਣੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਅਮਾ ਕੋਈ ਅਜੀਬ ਜਿਹੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਉਹਦੇ 'ਚੋਂ ਖੁਸ਼ਬੂ ਐਸੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਮਜਬੂਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਟੁਰ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ। ਤੁਹਾਡੀ ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ ਜੀ, ਉਹ ਫਿਰ ਮਜਬੂਰਨ ਖਿਚਾਓ ਪੈਂਦਾ, ਅਮਾ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਚਲ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ। ਇਹ ਬੇਟਾ ਉਹ ਸਿਖਾਇਆ ਜੀ, ਅਮਾ ਬੇਟਾ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਗੁੱਸੇ ਨਾਲ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਅਗਰ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਨਾ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਮਾਰਾਂਗੇ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਅਮਾ ਕੱਲ੍ਹ ਵੀ ਖਾ ਲਿਆ ਸੀ, ਅੱਜ ਵੀ ਖਾ ਲਿਆ, 5-7 ਦਿਨ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਖਾਂਦੇ ਪਏ ਹਾਂ। ਆਪਣੇ ਮਾਂ ਨਾਲ ਦੱਸੋ, ਕਿਸੇ ਦਾ ਖਾਧਾ ਹਰਾਮ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਨਾ? ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ। ਉਹ ਜਨਾਬੇ ਬਹਿਲੋਲ ਇੰਜ ਬਾਹਰ ਗਏ ਟੁਰ ਰਹੇ ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਨੌਕਰੀ ਦੇ ਕੇ, ਅਤੇ ਬੰਦੇ ਕੁਝ ਕੋਲ ਖਲੋਤੇ, ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਕਾਫਰ ਜਾਂਦਾ। ਕੁਝ ਬੰਦੇ ਕਰੀਬੀ ਕੋਲ ਆਏ, ਦੋਸਤ ਯਾਰ ਜਿਹੜੇ ਬਣੇ ਹੋਏ ਮਲੰਗਾਂ ਦੇ ਹੋਏ ਨੇ ਕਈ, ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਯਾਰ ਬਹਿਲੋਲ ਤੈਨੂੰ ਗੁੱਸਾ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ, ਇਹ ਤੇਰੇ ਲੱਗਦੇ ਵੀ ਆਪਣੇ ਨੇ, ਇਸ ਗੱਲ ਦੀ ਖੈਰਾਤ ਦੇਣ ਦੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਉਹ ਤੇਰੇ ਲੱਗਦੇ ਵੀ ਆਪਣੇ ਨੇ, ਉਹ ਤੈਨੂੰ ਕਾਫਰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੂੰ ਗੁੱਸਾ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ? ਉਹਦਾ ਨਹੀਂ, ਜਿਹੜਾ ਉਹਨੇ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੈ ਜਾਂ ਨਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਾਵਾਂ। ਉਹਨਾਂ ਗੱਲ ਕਿਹੜੀ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਅਲੀ ਦਾ ਗੁਲਾਮ, ਅਲੀ ਨਾਲ ਸੁਭਾ ਮੇਰੀ, ਅਲੀ ਨਾਲ ਸ਼ਾਮ, ਮਾਲਿਕ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ ਜੀ, ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਰਹੋ। ਮੈਂ ਅਲੀ ਦਾ ਗੁਲਾਮ, ਅਲੀ ਨਾਲ ਸੁਭਾ ਮੇਰੀ, ਅਲੀ ਨਾਲ ਸ਼ਾਮ, ਜਦ ਕੋਈ ਮੈਨੂੰ ਕਾਫਿਰ ਛੱਡਦਾ, ਇਹਦੇ ਪਿਆਰ 'ਚ ਚੰਗਾ ਲੱਗਦਾ, ਮੈਨੂੰ ਇਲਜ਼ਾਮ, ਮੈਂ ਅਲੀ ਦਾ ਗੁਲਾਮ। ਮਾਲਿਕਾਂ ਨੂੰ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ ਜੀ, ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਰਹੋ, ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਸਾਰੇ, ਮਾਲਿਕ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ। ਲਓ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਰਵਾਇਤੀ ਅੰਦਾਜ਼ ਦੀ ਗੱਲ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨ ਦੇ ਰਹੇ, ਸਾਰੇ ਸੁਣ ਰਹੀ, ਇੱਦਾਂ ਅੱਛਾ ਪਏ ਨੇ, ਮੈਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕਹਿਣਾ ਨਹੀਂ ਪੈ ਰਿਹਾ ਕਿ ਬਈ ਤੂੰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਬੋਲ ਰਿਹਾ। ਕੁਝ ਬੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਸਿਆਣੇ, ਕੁਝ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਐਕਸਟਰਾਆਰਡਨਰੀ ਸਿਆਣੇ, ਅਤੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦੀ ਮਿਸਾਲ ਹੈ ਕਿ ਸਿਆਣਾ ਕਾਂ ਇੰਨਾ ਬੜਾ ਜੇ। ਇਹ ਜੇ ਬੰਦੇ ਰਲ ਕੇ ਯਾਰ ਬਿਲਾਲ ਨੂੰ ਤਾਂ ਰੋਕੀ ਯਾਰ, ਇਹਨੇ ਕੀ ਯਾਰ ਸਾਨੂੰ 5 ਟਾਈਮ ਨਮਾਜ਼ ਦੇ ਟਾਈਮ ਉਠਾਉਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ, ਆਓ ਚਲੀਏ ਰਸਾਲ ਤੇ ਮੈਂ ਆਪ ਕੋਲ ਟੁੱਟਦੇ ਰਹੇ। ਸਰਵਰੇ ਕਨਾਬ ਦੇ ਅੱਗੇ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋ ਗਏ, ਯਾਰ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਸਰਕਾਰ ਬਿਲਾਲ ਅਜ਼ਾਨ ਨਾ ਦੇਵੇ। ਬਸ ਮੈਂ ਜੀ ਕਿਉਂ, ਇਹ ਜੀ ਕਾਲਾ ਜਰਾਂਗੇ, ਇਹਦੇ ਮੋਟੇ ਮੋਟੇ ਬੋਲਣ, ਅਸੀਂ ਸੁਰੀਲਾ ਬਾਂਗਾ ਰੱਖ ਲਿਆ। ਚਲੋ ਜੀ, ਇਸ ਗੱਲ 'ਤੇ ਦਾਦ ਦਿੰਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਸਲਾਮ ਕਰਨਾ, ਅਸੀਂ ਸੁਰੀਲਾ ਬਾਂਗਾ ਰੱਖ ਲਿਆ। ਸਰਕਾਰ ਫਰਮਾਏ ਕੋਈ ਅਥੈਂਟਿਕ ਬੱਚਾ ਤਾਂ ਦੱਸੋ, ਜਿਸ ਤੋਂ ਨੌਕਰੀ ਬਰਖਾਸਤ ਕਰਾਂ। ਸਰਕਾਰ ਚਿਚਰੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਹੈ, ਅਸ਼ਹਾਦ ਨੂੰ ਸ਼ਹਾਦੋਂ ਆਉਂਦਾ ਹੈ। ਸਰਕਾਰ ਆਵਾਜ਼ ਦੇ ਕੇ ਕਿਹਾ, ਬਿਲਾਲ ਕਦਮਾਂ 'ਤੇ ਹੱਥ ਲਾ ਕੇ, ਜੀ ਕੁੱਲੇ ਇਮਾਨ ਦਾ ਇਮਾਨ। ਓਹੋ ਯਾਰ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ, ਜੀ ਕੁੱਲੇ ਇਮਾਨ ਦਾ ਬਿਲਾਲ, ਇਹ ਪਿਆਂਦੇ ਤੂੰ ਅਜ਼ਾਨ ਨਹੀਂ ਦੇਣੀ, ਔਰ ਤੂੰ ਅਸ਼ਹਾਦ ਨੂੰ ਅਸ਼ਹਾਦ ਹੋਣਾ। ਅੱਜ ਸਰਕਾਰ ਮੈਂ ਬੜੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦਾ ਪਰ ਕਿਆ ਕਰਾਂ, ਇਹ 3 ਨੁਕਤੇ ਮੇਰੀ ਜ਼ੁਬਾਨ 'ਤੇ ਚੜ੍ਹਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਕਿਆ ਕਰਾਂ ਜੋ ਤੁਹਾਡੇ ਖਾਲਿਕ ਖਲਕ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਕੀਤਾ। ਬਿਲਾਲ ਤੂੰ ਅਜ਼ਾਨ ਨਹੀਂ ਦੇਣੀ, ਇਹ ਆਂਦੇ ਟੁਰ ਜਾ, ਰੋਂਦਾ ਰੋਂਦਾ ਟੁਰ ਗਿਆ ਉਸ ਦਰਵਾਜ਼ੇ 'ਤੇ ਆਇਆ, ਜਿੱਥੇ ਨਬੀਆਂ ਵਲੀਆਂ ਦੀ ਵੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਕੁਸ਼ਾਈ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਦਕਲਬਾਬ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਰੋਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ, ਅੰਦਰੋਂ ਸੈਂਡ ਪੁੱਛਿਆ, ਚਾਚਾ ਬਿਲਾਲ ਕਿਉਂ ਰੋਂਦੇ ਹੋ? ਬਾਹਰ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਆਖਿਆ, ਮਖਦੂਮਾ ਮੈਂ ਅਜ਼ਾਨ ਨਾ ਦਿੱਤੀ ਮੈਂ ਮਰ ਵੈਸਾਂ। ਜਿਹੜਾ ਆਖਿਆ ਮੈਂ ਅਜ਼ਾਨ ਨਾ ਦਿੱਤੀ, ਇੱਕੋ ਵਾਰੀ ਆਖਿਆ ਮੈਂ ਮਰ ਵੈਸਾਂ। ਸੈਨ ਕਿਹਾ, ਚਾਚਾ ਬਿਲਾਲ ਬਿਲਕੁਲ ਫਿਕਰ ਨਾ ਕਰੋ, ਸੂਰਜ ਚੜ੍ਹ ਸੀ ਅਤੇ ਦਿਨ ਹੋ ਸੀ। ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ, ਸਲਾਮ ਹੈ ਜਿਹਨੇ ਇਸ ਗੱਲ ਦੱਸ ਦਿੱਤੀ ਜੀ, ਉਹ ਹਰ ਇਮਤਿਹਾਨ 'ਚ ਕਾਮਯਾਬੀ ਹੋਈ। ਇਹ ਭਜਨ ਆ ਗਏ ਸਾਰੇ ਰੂਟੀਨ ਨਾਲ, ਅਜ਼ਾਨਾਂ ਦੇਣੀਆਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀਆਂ, ਭਜਨ ਅਜ਼ਾਨਾਂ ਦਿੰਦੇ ਰਹੇ, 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 ਦਿਨ ਨਹੀਂ ਚੜਿਆ। ਸਰਕਾਰ ਕੋਲ ਸਰਕਾਰ ਕਿਆਮਤ ਨਹੀਂ ਆਉਣ ਵਾਲੀ, ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਕਿਹਾ ਨਹੀਂ ਕਿਆ ਹੋਇਆ ਸਰਕਾਰ, ਅਗਰ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਗਲਤੀ ਹੋਈ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਮਾਫ਼ ਕਰ ਦਿਓ, ਦਿਨ ਨਹੀਂ ਚੜਿਆ। ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਕਿਹਾ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਮਾਫ਼ੀ ਨਹੀਂ ਮੰਗੋ, ਜਾਂ ਉਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਮੰਗੋ ਜਿਸ ਨੂੰ ਅਜ਼ਾਨ ਤੋਂ ਰੋਕਿਆ। ਟੁਰਦੇ ਟੁਰਦੇ ਆਏ ਦਕਲ ਬਾਪ ਕੀਤਾ ਜਨਾਬ ਬਿਲਾਲ ਸਾਹਿਬ ਸਾਹਮਣੇ, ਦੇਖ ਕੇ ਯਾਰ ਬਿਲਾਲ ਚਲੀ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਇਕੱਠੇ ਸਾਫ਼ੀ ਹਾਂ ਯਾਰ, ਚਲਾ ਜਾ ਤੇਰੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਅਜ਼ਾਨ ਦੇ। ਜਨਾਬ ਬਿਲਾਲ ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਆਖਿਆ ਤਾਂ ਸੂਰਜ ਆ ਗਿਆ। ਬਾਬਾ ਜੀ ਹੁਣ ਡਰ ਗਏ, ਹੁਣ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋ ਗਏ, ਹੱਥ ਕੰਬ ਰਹੇ ਨੇ। ਯਾਰ ਬਿਲਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਤਾਂ ਸਹੀ, ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਕਿਹੜਾ ਮੌਜਾ ਹੈ, ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਕਿਹੜਾ ਅਸਰ ਹੈ, ਕਿਹੜਾ ਚਿੱਲਾ ਕੀਤਾ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਡਰ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਜਨਾਬ ਬਿਲਾਲ ਮੁਸਕਰਾ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ, ਆਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਾਂਵਾਂ, ਦੁਆ ਬੀਬੀ ਜ਼ਹਰਾ ਦੀ ਜਦੋਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ। ਮਾਲਿਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ, ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਰਹੋ। ਸੂਰਜ ਕਿਵੇਂ ਆ ਗਿਆ, ਜਨਾਬ ਬਿਲਾਲ ਦੇ ਕਹਿੰਦੇ, ਆਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਾਂਵਾਂ, ਕੋਈ ਮੌਜਾ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਕੋਲ, ਦੁਆ ਬੀਬੀ ਜ਼ਹਰਾ ਦੀ ਜਦੋਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ, ਦਿਲ ਚੜ ਜਾਵੇ ਕਿਸ ਦਿਨ ਦੀ ਮਜਾਲੇ, ਸਰਦਰ ਜ਼ਹਰਾ ਤੇਜ
ਝੁਕ ਜਾਵੇ ਫਲਕ ਤੇ ਸੂਰਜ ਕਿਵੇਂ ਆਵੇ ਮੇਰੇ ਤਾਬੇ ਕਰ ਛੱਡਿਆ ਏ ਮੇਰੇ ਤਾਬੇ ਕਰ ਛੱਡਿਆ ਏ ਸੈਯਦਾ ਸ਼ਮਸੀ ਨਿਜ਼ਾਮ ਐ ਅਲੀ ਦਾ ਗੁਰੂ क्या बात है तुहाडी मालिक पाक तुहानू सलामत रखे जी जिंदा आबाद रहो लो दो शेर तुहानू कसीदे ते सुनावा एक शेर अपने बुजुर्गों का सुनावा ताकि हर बंदा दुआ फरमा दे इजाजत है हक्का इरफान जो पाया तो वली याद आया हक्का इरफान जो पाया तो वली याद आया हक्का इरफान जो पाया तो वली तुहानू एक शुरू किया जी दुआ लेना सारे बोलो हैदरी तो अली याद आया हक्का इरफान जो पाया तो अली याद आया मिसरा वाला शेर पूरा करना चाहना हक्का इरफान जो पाया तो अली याद आया दिल में कुरान समाया तो अली याद आया अभी दो बुजुर्गो शौक पैदा होया है हज ते जावा हज साहब को हज साहब हज ते जाना है हज साहब मेरे पास देखे क्या पासपोर्ट है भी मैं कहा जी ओ के बुलावे नाल उन्हें कहा तस्वीर खिंचा इतने पैसे लाए ए फॉर्म भर जाके फलाने दफ्तर जमा कराया भाई बाद से फॉर्म भरया तस्वीर खिंचाइया दफ्तर जमा कराया पंज गाना नमाज च दुआ मंग रहे या अल्लाह पासपोर्ट बन जावे वाह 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 पासपोर्ट बन गया हाई साहब हूँ तैयारी करा हाई साहब क्या नहीं हजे तो वीजा अलग सी अच्छा हूँ क्या करा जी ए पैसे लाए ए पासपोर्ट लाए हूँ दफ्तर फलाने जमा कराया बाबा जन जमा कराया हर मोमन फिर आगे मिन्नत करें दुआ मंगना मेरा वीजा लग जाए उन्हें दुआ की वीजा लग गया भाई रजिस्टर जी लैके आया हाई साहब हूँ तैयारी करा हाँ बिस्मिल्लाह तैयारी करो बड़ा बेकरार बड़ा बेकरार कड़ाला दे घर वैसा कड़ाला दे घर दा तवाफ करे सा कड़ाला दे घर दे बोस गिन सा शेर सज कर देता है अपने घर से मैं चला कर के इरादा हज का अपने घर से मैं चला कर के इरादा हज का मेरी नियत थी करूंगा मैं तवाफ काबा काबा जब सामने काबा जब सामने एहसान फरमाया करो अलम वगैरह चीजें इतने ना रखा करो बेद भी हो जाए थले मालिक सलामत रखे जी हम पता नहीं क्या होया हाथ लग गया मेरा इस गल तो मालिक तुम भी सलामत रखे सानू भी माफ फरमावे जी हाँ लगा तो अलम तो ही है ये भी गल ठीक है अच्छा कुछ बंदे अली अली करना नहीं चाहते मालिक बानी आंधी से तौफीक आज इजाफा था फरमाए भाई बाद का हुक्म से थोड़ी ज्यारत हो गई है बाबा जी कुछ बंदे अली अली करना चाहते नहीं लेकिन फस ऐसी कड़ी च जाते हैं कि मजबूर अली अली करना पै जाता है बगैर नसर तो एक छोटा जा वाक्य थोड़ी खिदमत च पेश कर रहे हैं मैं देखना केड़ा बंदा इस गल ते पहुंचदा है थे बाहर मगर लड़ना नहीं जाने ते थे थे बाहर मगर लड़ना नहीं जानते थे शेर यजदा को बहादुर भी नहीं मानते थे उनको मारे हब ने उनको मारे हब ने डराया तो अली आया हाथ किसी कमीने का मोहताज ना जियो मालिक क्या बात है क्या बात है तुहाडी मालिक तुहाडा साया सलामत रखे मालिक मेरे मात में कामयाबी ता फरमाए लो तुहाडी इस मोहब्बत देख के ना जी मैं नात पढ़नी नहीं सी लेकिन मैं नात पढ़न लगा एक शेर तुहाडी खिदमत पेश करा इजाजत है या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह महमूद का अहमद आया
यासीन मुजम्मल त्वाहा महमूद का अहमद आया यासीन मुजम्मल त्वाहा महमूद का अहमद यासीन मुजम्मल त्वाहा जिसके नहीं बदन का साया कुल रहमत बन के छाया जिसके नहीं बदन कसा दुआ कर लीजिए कुल रहमत बन के छाया वहाँ पर ही किबरिया रहता है जिस दिल में मुस्तफा रहता है अल्लाह उदे दिल चे दिल चे रसूल पाक की मोहब्बत है मालिक सलामत रखे जी जिंदाबाद रहो सरकार का जहूर ज़हन च रखना माजल्ला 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 करोड़ दफा तौबा करके आखा कई बंदे आखदे माजल्ला जनाब सरवरे का नाथ छाड़ अर्गे ने मेरे नाना जन एक बड़ी प्यारी गल कर सन बे मौसमी बारिश हो जाए ना तो पानी इकट्ठा हो जाता है उस बंदे नूं छप्पड़ उत्थे बैठी भजन टिड्डी डड्डी नाल उहदी धी बैठी हो गई डड्डनी वो डड्डनी मां नूं पुछा अम्मा ए होर किस नूं आंदे ने उस आखा चुप कर लोगों का मेरे ते शक आई फिर अगली वो बड़ी सोहनी गल करते कुछ आ छप्पड़ की डड्डी कुछ आ जन्नत की हूर कुछ आया बद शकल मुला कुछ आ मुहम्मद का नूर आओ शिया सुनी हजरात तंड सामा इस बादशाह की शान क्या है क्या मरतबा है इज्जत क्या है इस मालिक की आओ असी इस बादशाह कहन तो अल्लाह मने है रसूले खुदा फरमाया अल्लाह है ते असी मने है सिर चाणा आओ मिंड सामा तौहीद है किथे सिर चाणा जे बादशाह जहूर ज़हन च रखना मैं आखना झूठे खुदा का अब मकसद है फौत देखो झूठे खुदा का अब मकसद है फौत देखो इसके नजूल से हर काफिर की मौत देखो इसके नजूल से हर काफिर की मौत देखो ईमान इसी के सहारे कुरान इसी के सहारे ईमान इसी के सहारे कुरान इसी के सहारे तौहीद की इस दुनिया में पहचान इसी के सहारे तौहीद की इस दुनिया में पहचान इसी के सहारे तू क्यों उसको सोचता रहता है मोहम्मद में लाला रहता है मालिक सलामत रखे जी जिंदाबाद रहो बाबा जी शेर वास्ते किबला मैं नाच शुरू की जे थोड़ी दुआ सदके मैं मुजफ्फरगढ़ एल सुनत बिरावान का बड़ा वड्डा प्रोग्राम होंदा तुहाडा नौकर हरफे आखर उत्थे पढ़दा रबी लवल का प्रोग्राम रखते हैं वो डेट मैं रखना तो कहते हैं तुसी डेट रखनी मेरा नाम उत्थे लिखते हैं इश्तिहार क्यू टी वी के मशहूर नाथ खान हालांकि मैं कभी जियो च नहीं गया शेर सुनना जे तो बस वह सुन के बंद कट्ठे हो जाते हैं वो सारे ले सुन बिरा ने तो ज़्यादा वड्डी मजदार गल जे कि मैंबर भर देंगे ने पैसे ना वो देंदे होंगे ने कि मैंने हमेशा उसका कपड़ा लपेट के ले जाना पैंदा थोड़े को न्याज नहीं मंगन लगा मता परेशान हो जाओ तुहानू शेर सुना रहे हैं तुसी कबूल फरमा लेना है हुसैन अमीनी अच्छा वो एडा उच्चा बोले सन तुसी ते शिया साहब काफी बैठे हो विच तुसी उच्चा बोलो जी हुसैन अमीनी अच्छा जेरे चाहते थोड़ा रजे की वजह है इज्जत की वजह है और जो जो थोड़ी दुआ ने कबूल हो जाए हदीस मुकम्मल करो हुसैन अमीनी लो शेर थोड़े वास्ते बने गल केड़ी आख रहे हैं इस्लाम की फतह को बदलो हुनैन समझो इस्लाम की फतह को बदलो हुनैन समझो ख्वाहिश है मुस्तफा की मुझको हुसैन समझो ख्वाहिश है मुस्तफा की मुझको हुसैन समझो इस जात से जात खुदा भी पढ़ता है नात खुदा भी इस जात से जात खुदा भी पढ़ता है नात खुदा भी इसकी काली जुल्फों से लेता है रात खुदा भी इसकी काली जुल्फों जागना लेता है रात खुदा भी तू दर दर क्यों ढूंढता रहता है मोहम्मद तो करबला रहता सलाम है यार क्या बात थोड़ी मालिक तुहानू सलामत रखे जी अच्छा जी पढ़ते हैं जी लो जी मैनू कह रहे ने एक कसीदा पढ़ते कि मौला मेरा भी घर होवे जी मैं नौकर और मैं कुर्बान जावां थोड़े हुण तुहानू सारे नूं याद ही थोड़े नौकर देने हो गए ने
मैं तो फिर भजन कहंगा बानी मजलिस के एक अलग मजलिस रखन सिर्फ कामरान अब्बास लिख दे और लेकिन के 27 कसीदे पढ़ सन जी। अच्छा जी लो जी जी नौकर जनाब तीन फरमाइशा हो गई जे नूर की खुदा जी बानी दी बनी है मालिक तुहाडा साया सलामत रखे बाबा जी तुहाडी दुआ भी बड़ी सोहनी जी। वह कहते बानी की छेती मान लेनी चाहिए न्याज बद जाती है तो उन्हें एक हुक्म किया भी पढ़ देना बाबा जी का एक हुक्म एक शेर वह भी पढ़ देना तो अपने ब्रावान भी राजी रख लेंगे लो तीनों ही शेर पढ़ देना थके तो नहीं बैठे है करबला के शहीदों मालिक तुहाडा साया सलामत रखे तुहाडे नौकर ने भजन ने नज़म पढ़ी जे उतों तो खैरात मिल गई इंज आखा जहाँ अजान भी नहीं वहाँ भी या हुसैन है उतों तुहाडे नौकर नूं खैरात मिली जी। 1 अगस्त तो लैके 14 अगस्त तक जिस वेले भी टीवी या टैलीविजन ऑन करनो अगों तराने नगमात सुनन मिलते हैं कि हस्तियों उन्होंने हस्तियों को खराज तसीम पेश किया गया जिन्होंने अपनी जाना दा नजराने पेश करके पाकिस्तान नूं बचाया। मेरा दिल आया कि 70 साल गुजर गए ने नवे अंदाज नाल बंदे खुशियां मनाते हैं आज़ादी दी बजुर्ग सानूं दसदे ने पुत्र असी जंग वेखीए तुसीं सुनीए असी सिर्फ तासा तसा वीर वेखने उन्होंने हस्तियां दी जिन्होंने अपनी जाना दा नजराने पेश किए भाजन फिर मेरा दिल है थोड़ी जुतियां सिद्धियां करके मातमी दी कि मेरा दिल मैं भी उन्होंने हस्तियों को खैराज तसीम पेश करा जिन्होंने 1400 साल पहले अपनी जाना दा नजराने पेश करके तौहीद बचाइए नबूवत बचाइए इमामत बचाइए इंसानियत बचाइए। इजाजत है सारे जी है करबला के शहीदो हुसैन के प्यारो तुम्हें रसूल की बेटी सलाम कहती है ऐ करबला के शहीदो। ये थोड़ी मार्फत जे थोड़ी अखा वजू भी कर रही ने पुत्र दुआ भी कर रहे मालिक थोड़े साए सलामत रखे शेर थोड़े वास्ते जुलजना पाक जान लगे ने हुसैन बादशाह वास्ते जुलजना वापस आ एक ऐसा इनाम एक ऐसी डिग्री तेन देने लगा जिरी माशर ताई किसे नबी ने मिली बादशाह वो क्या है लो अज शबीर जुलजना की बरामदगी होनी ना लो इस गल नूं ज़हन च रखना इस नज़र ना इस नजरी नाल शेर लिखे बादशाह दे करमान ने तेरी शबी को हजादार जब सजाएंगे फिर अर्श वाले उसे देखने को आएंगे कोई जो फर्श अज़ा पर हमें बुलाएगा जहर में हो रहेंगे सामने तू आएगा तुझे वफा की वफाएं सलाम कहती हैं ऐ करबला के। ओ क्या बात है थोड़ी थोड़ी मार्फत तो सलाम है मेरे नाना जान आशिक हुसैन भी ऐसा फरमाते हैं जरा कोई मोमन अखा ना वजू कर रहे ना फिर वो सहन चाहती मेरे वीर का मसाइब पड़िया जाए इतनी रूहानियत है इस मजलिस से मालिक बानी आँदी से तौफीकात इजाफा ता फरमाए मालिक औलाद की खुशियां वेखो मैं नौकर हाँ जी दोबारा पढ़ देना तेरी शबी को आजादार जब सजाएंगे फिर अर्श वाले उसे देखने को आएंगे कोई जो फर्श अज़ा पर हमें बुलाएगा जहर में हम रहेंगे सामने तू आएगा तुझे वफा की वफाएं सलाम कहती हैं ऐ करबला के शहीदों। हाथ जोड़ के माफ़ी मंगूंगा तुहाडे अगे दिल दुखे तो नौकर समझ के माफ़ कर देना जितने सुन्नी हजरात बैठे ने तुहाडे तक गल पहुँचाना वाजिब समझ रहे हैं आका सजाद बादशाह तो एक साहबी आए देख के मौला शहादत तुहाडा विरसा है फिर तुम खून क्यों रोंदे हो जिनाहाई की थी तुहानू मैं सलाम करना
बाबा जी मैंने पुत्र समझ के माफ कर देना, मैं थोड़ा पुत्र हाँ, थोड़ा नौकर अपने माती का, मालिक थोड़ी इज्जत इजाफा था। फरमाए मौला अगर शहादत थोड़ा विरसा है फिर तुम खून क्यों रोंद हो, इजाजत है भजन दस दें, नौकर समझ के माफ कर देना, मालिक थोड़े आंसू कबूल फरमावे, मालिक बेटियां दे नसीब ने खून। बादशाह देख रमाया ठीक है शहादत साडा विरसा है, पर यह कितों का असूल है जिसनों शहीद किया जाए फिर उसकी बहन को रस्सियां पा के कदी इस बाजार कदी उस बाजार कदी इस चौराहे ते। एक बसदे वेले की गल दसाव, एक उजड़े वेले की गल, उस बादशाह की छबी बरामद होनी, कुरबान जावा जरा पुत्रां दी भी लाशा चांदा रहा, मेहमाना दी लाशा भी चांदा रहा, बाबा जान बिरावां दी लाशा भी चांदा रहा, जिहड़े हुण हाए ना कह सके तुहाडी अपनी मर्जी है, जदों अपनी वारी आई तो पिछे रह कोई नहीं गया। हाँ सदके 1400 साल हो गए ने बाबा जी मेरे को सुन के नहीं, जिद को सुन के रोंदे रोंदे आ। एक जुमला अगर इजाजत है तुहाडी पढ़दे आ, एक ओ सेंड है वाला जुमला, करबला तो तुहाडे नौकर नसीब होया, जिंदी जिंदगी घट आई दुख ढेर हैं। बाबा जी बंदे हाए नहीं कह सकते जो जुमला तुहाडा नौकर इस वास्ते पढ़ता कि हर बंदे दी अखां वजू कर जान, मालिक उन्हां दी इज्जत इजाफा करे, वो सैन तुहाडे मेरे ते राजी जावे जिहड़ी बड़ी दूर सफर करके आई है, जिहड़े हाए नहीं कह सके कोई बंदे 300 किलोमीटर तो आए ने, कोई 100 किलोमीटर तो, कोई 10 किलोमीटर तो, राजी शाह जी बंदे हाए ना कहना अपनी मर्जी है, एक मदीने तो आईए, एक शाम तो आईए, एक मुसाफर आए कब्रस्तान चो आईए, और तुहाडी आके मेहमान बनी है, तुहाडी किस्मत है कि वह बीबियां तुहाडी मेहमान बनी है जिदी पीऊ उठ के तजीम करते हैं। साडा पढ़ना सौखा होंदा, तुहाडा सुनना सौखा होंदा। बाबा जी असीं बड़े ही धीमे लहजे नाल पढ़ जाने, कई बंदे सुन के चुप भी कर जाते हैं, कई सीने ते हाथ मार के हाए भी कह लेंगे ने। करबला तो लैके शाम तक, चिलम के हवाले ने एक गल करना चाहना, करबला तो लैके शाम तक, बाबा जी माफ़ कर देना पुत्र समझ के तीसरी बारी फिर पढ़ रहे हैं, करबला तो लैके बाद भाई शाम तक, सही है जिस बेगैरत का दिल करता हाँ मासूमा वालों तो चाह के तमाचे मारता हाँ। मेरा पढ़ना सौखा, मैं आखना थोड़ा सुनना सौखा है। बाबा जी भजन कोई अपने पुत्र की झिड़क बर्दाश्त नहीं करता, जे भरे बाजार किसी दी धीनू कोई मारे, करबला तो लैके शाम तक जिस बेगैरत का दिल करता हाँ मासूमा वालों तो चाह के तमाचे मारता हाँ। बाबा जी इस बगैरत जुलम किया ना तो सैंड मूँह चो खून जारी होया, रत निकलिया तो 24 साल बिरा के सामने आईए, निके निके हाथ जोड़ के सजाद मिन्नत करनी आ, सिमरन आख मेरी कंड ते मारे, सजाद उथे मारदा जिथे मेरा बाबा बोसे लेंदा है, और मैं कुरबान जावा। ईद दा डी है हसनैन शरीफेन नाने के मोढ़े ते सवार, घर तो मस्जिद, मस्जिद तो घर, पुत्रों दोवों नू चाया है वह लै ली लिजोफा नाने दियाँ हाथ रखी हुई ने, तो दोवें निवासियों नू कभी मस्जिद लैके जा रहे हैं, कभी घर लैके जा रहे हैं, कभी मस्जिद लैके जा रहे हैं, तो टुरदे रस्ते च इको गल पूछ रहे हैं हुसैन खुश है, बंदे समझ नहीं सके कौन पूछ रहे, रहमतुल्लाह आलमीन पूछते पे ने हुसैन खुश है जी नाना, हुसैन खुश है जी नाना, ये मंजर वेखे जनाब फिजा ने दौड़ दी अंदर आए ने आके सहन वेखो तो सही थोड़े पुत्र खुश कितने हैं, तुहाडे बाबा जान उन्होंने गलियां च बदे सैर पे करेंदे ने, ओ कुरबान जावा जनाबे सैयदा चक्की छोड़ के उठ के आके परदे च वेखिया बाबे नू पसीने च शराबूर, जे रिहाई नहीं कह सके तुहाडे वास्ते एक जुमला पढ़ा ने, जिस बहन का भिरा कोई ना होवे ओ पिऊ नाल कोई चोखा प्यार कर दीए, वैसे तो पिऊ नाल अर्ध ही प्यार कर दी है, लेकिन जिस सैन का भिरा ना होवे जिस बहन का वो पिऊ नाल कोई वखरा प्यार कर दीए, सैन देखे ना बाबे नू सिर तो पैरों ताईं पसीने च, तो सैन ने अंदर आकर रोना शुरू किया, वो तो अली बादशाह घर दाखिल हुए ने, अली बादशाह दाखिल हुए सैन रोंदा वेखे ना तो सामने आके दो जानू बह के हाथ जोड़ के देने मुहम्मद की धी मेरे जींदियां कहने वाए आई, सैन दे के मौला मैं तुहाडी भी कनीज हाँ तुहाडे बालों की भी कनीज हाँ, मगर इंसाफ करो मेरा बाबा ज़ईफ है वो थक पिया हो सी, वलियां दा सुल्तान दरवाजे ते आए, नबियां दा सुल्तान मस्जिद तो घर दे पासे मुड़े, टुरदे आंदे ने पुछदे ने हुसैन खुश है जी नाना, हुसैन खुश है, लोहे महफूज का मुतालिया करने वाले हुसैन ने बाबे दे चेहरे की ज़ियारत की है, जिन्ह रसूल पूछा हुसैन खुश है आदे नाना मैनू लहा, आदन क्यों बचना हूं ते आखरे खुश है नहीं नाना मैनू लहा, उस वे नबिया दे सुल्तान विराह दे कोल आके मोढ़े ते हाथ रख के आदने ईराज दे विच तू दखल न देवे हो तकलीफ दा झट निभवैसी अजे अजमे दे नाने को कल नाना चाय अजमे अजमे मैं ओ हिन चार दिहाड़े ओ खुशियां दे ओ ए
ਇਥੋਂ ਟੁਰ ਵੰਜਣੇ ਪਰਦੇਸੀ ਜੇ ਕੋ ਅੱਜ ਮੈਂ ਮੋਹਰ ਤੇ ਚਾਈ ਫਿਰਦਾ ਇਹਦੀ ਲਾਸ਼ ਨਾ ਕੋਈ ਦਫਨ ਇਹਦੀ ਲਾਸ਼ ਤਰੇੜੀ ਸਹਿਰਾ ਚੁਰਲੀ ਉਹ ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਉਹ ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਬਾਬਾ ਜੀ ਹੱਥਾਂ ਜੋੜ ਕੁਰਬਾਨ ਤੁਹਾਡੇ ਆਖਣ ਤੇ ਮੈਂ ਵੱਲ ਪੜਦਾ ਉਹ ਕੋਈ ਰੋਵੇ ਯਾ ਨਾ ਰੋਵੇ ਮਿੰਨਤ ਕਰੇ ਨਾ ਹੀ ਹੋ ਮੰਗੋ ਵੀ ਦੁਆ ਸ਼ਾਲਾ ਕਤਲ ਦੇ ਵੇਲੇ ਧੀ ਪਿਓ ਦੇ ਕੋਲ ਨਾ ਜਿਹੜੀ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਆਦੀ ਏ ਨਾ ਮਾਰ ਸਾਡਾ ਪਰਦੇਸੀ ਦੇ ਇਲਾਵਾ ਕੋਈ ਬਾਈ ਜਿਹੜੇ ਮਾਤੇ ਹਜੇ ਤਾਈ ਹਾਏ ਨੀ ਕਹਿ ਸਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਮਾਫੀ ਮੰਗ ਕੇ ਜੁਮਲਾ ਪੜਨਾ ਚਾਹਨਾ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਘਰ ਦਾਖਲ ਹੋਏ ਨੇ ਬੇਸ਼ੱਕ ਮਾਵਾਂ ਧੀਆਂ ਦੀਆਂ ਸਹੇਲੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਲੇਕਿਨ ਬਾਅਦ ਭਾਈ ਕੋਈ ਪੁੱਤਰਾਂ ਨੂੰ ਮਾਵਾਂ ਨਾਲ ਵੱਖਰਾ ਪਿਆਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਮਾਂ ਨੂੰ ਰੋਂਦਾ ਵੇਖਿਆ ਬਾਂਧੇ ਬਾਂਧੇ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਬੈਠੇ ਨੇ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਦੇਣ ਤੇ ਅੱਡੀ ਇੱਕ ਹੰਜ ਤੂੰ ਮਾਂ ਜ਼ਹਰਾ ਹੋ ਕੁਰਬਾਨ ਮੰਜੇ ਸ਼ਬੀਰੇ ਇੱਕ ਲਾਜ਼ਾ ਚਾਇਆ ਏ ਪਿਓ ਤੇਡੇ ਨੇ ਤੇਡੇ ਬੇਵਸ ਲੁੜ ਪਏ ਅਮਤ ਰੋਣ ਲੱਗੀ ਨੇ ਬਾਈ ਜੁਮਲਾ ਖਾ ਮਾਫ ਕਰ ਉਹ ਤਰਵਿੰਜਾ ਮੇ ਵਿੱਚ ਕਰ ਬਲ ਦੇਵੋ ਮੈਂ ਕੁਲਾਨ ਨਾ ਡੇ ਸਨ ਤੀਰੇ ਏ ਅਜਰ ਹਈ ਪਿਉ ਦੇ ਚਾਵਨ ਦਾ ਦਸ ਰਾਜ਼ੀ ਹੈ ਤਤ ਓ ਮਾ ਹੁਣ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਤੇਰਾ ਓ ਮੈਂ ਸੁੱਤੇ ਓ ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਕੋੜੇ ਮਾਲੀ ਮਾਤਮ ਕਬੂਲ ਕਰੇ ਕੋੜੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਕੁਰਬਾਨ ਜਾਵਾਂ ਜਿਹੜੇ ਵਸਦੇ ਹਨ ਤੇ ਜੰਨਤ ਤੋਂ ਕੱਪੜੇ ਆਉਂਦੇ ਹਨ ਇਹ ਸੁਣਦੇ ਹਾਂ ਦਾਕਰਾਂ ਕੋਲੋਂ ਮਾਫੀ ਮੰਗ ਇੱਕ ਜੁਮਲਾ ਪੜਨ ਲੱਗਾ ਕਰਬਲਾ ਦੇ ਮੈਦਾਨ 'ਚ ਇੱਕ ਖੈਮਾ ਲੱਗਾ ਹੈ ਖੈਮੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅਲੀ ਦੀ ਇਜ਼ਤਾਂ ਵਾਲੀ ਧੀ ਖੈਮੇ ਦੇ ਬਾਹਰ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਦਾ ਪਰਦਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਵੀ ਫਿਰਦਾ ਇੱਕ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਦੀ ਰਿਪੋਰਟ ਪਈ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਅੰਮਾ ਹੁਣ ਮੇਰਾ ਵੀਰ ਕਿੱਥੇ ਅਦਨ ਮਹਿਮਨਾ 'ਚ ਅੰਮਾ ਹੁਣ ਮੇਰਾ ਵੀਰ ਕਿੱਥੇ ਸ਼ਣਕ ਕਲਬ 'ਚ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਲਹਿਜਾ ਬਦਲ ਕੇ ਆਖਾਂ ਅੰਮਾ ਹੁਣ ਮੇਰਾ ਵੀਰ ਕਿੱਥੇ ਨਹੀਂ ਬੋਲੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਵੀ ਫਿਰਦਾ ਅਲੀ ਉੱਚੀ ਆਵਾਜ਼ ਨਾਲ ਕਿ ਅੰਮਾ ਮੈਨੂੰ ਪਛਾਣ ਮੈਂ ਜਾਣ ਕੋਈ ਪੁੱਛਦੀ ਹਾਂ ਮੇਰਾ ਵੀਰ ਕਿੱਥੇ ਸੰਗਦੀ ਹਸੈਨ ਮੈਂ ਕਿਵੇਂ ਦਿਸਾਵਾਂ ਲੋਕ ਗਦਨ ਲਹਿ ਪਏ ਆਏ ਲਹਨ ਦਾ ਨਾਮ ਆਇਆ ਬਾਬਾ ਜੀ ਘੋੜੇ ਦੇ ਪਾਸੇ ਵੇਖਿਆ ਗਿਆ ਘੋੜਾ ਡਸਾ ਮੇਰਾ ਵੀਰ ਕਿੱਥੇ ਘੋੜੇ ਆਪਣੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਜਾਗਿਆ ਸੈਣ ਮੇਰੀ ਜ਼ਮੀਨ ਤੋਂ ਲਹਿ ਗਿਆ ਜ਼ਮੀਨ ਕੋਲੋਂ ਪੁੱਛ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖਿਆ ਕਿ ਅਬੂ ਤੁਰਾਬ ਦੀ ਧੀਆਂ ਡਸਾ ਮੇਰਾ ਵੀਰ ਕਿੱਥੇ ਜ਼ਮੀਨ ਆਪਣੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਜਾਗਿਆ ਸੈਣ ਘੋੜੇ ਦੀ ਜ਼ਮੀਨ ਤੋਂ ਲਹਿ ਗਿਆ ਪਰ ਮੇਰੇ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਸੈਣ ਮਾਤਮ ਕਰਕੇ ਦੀ ਅੰਮਾ ਮੇਡੇ ਥੱਕੇ ਹੋਏ ਵੀਰ ਦੀ ਇਹ ਮੰਜ਼ਲ ਉਹ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਕਿ ਜਈਏ ਗੋਜ਼ੀਨ ਜ਼ਮੀਨ ਨੀ ਤੋਂ ਦੂਰ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂ ਢੇਲੇ ਤਨੀ ਲੱਗ ਗਈ ਬਾਬਾ ਜੀ ਹੈ ਜਾਜੂਲਾ ਪਰਦੇ ਮਾਤਮ ਜੀ ਭਾਜੀ ਨੇ ਹੈ ਮਾਫ਼ ਕਰ ਦੇਣੇ ਯਾਰ ਸ਼ਬੀਰ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਬੇਤਾਬ ਤਬੀਅਤ ਥਈਏ ਮਾਲੂਮ ਥਿੰਦਾ ਏ ਵਿੱਚ ਰਸਤੇ ਦੇ ਮਾਂ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਮਿਲਦੇ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਚੱਕੀਆਂ ਪੀ ਪੀ ਕੇ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਪਲੇਂਦੀ ਰਹੀਏ ਮੈਂ ਕੁਰਬਾਨ ਜਾਵਾਂ ਜਿਹੜੇ ਹਜੇ ਤੇ ਹਾਏ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਸਕੇ ਇੱਕ ਮਿੰਨਤ ਕਰਾਂਗਾ ਭਾਜਨ ਬੜੀ ਮਕਬੂਲ ਮਜਲਿਸ ਮਾਲਿਕ ਤੁਹਾਡੀ ਇੱਜ਼ਤ ਤੋਫੀਕ ਆਜ ਇਜ਼ਾਫਾ ਤਾਂ ਫਰਮਾਏ ਭਾਜਨ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਹੁਕਮ ਕਮਾਂ ਉਸ ਵੇਲੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦਾ ਜ਼ੁਲਜ਼ਨਾ ਲੈਣਾ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਮਿੰਨਤ ਕਰ ਰਹੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਕਦੀ ਸ਼ਰਾਬ ਦੇ ਨੇੜੇ ਨਾ ਜਾਣਾ ਗੁਨਾਹ ਇਨਸਾਨ ਕੋਲ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਲੇਕਿਨ ਹਰ ਬਾਮ ਆਦਮੀ ਅੱਗੇ ਨੌਕਰ ਸਮਝ ਕੇ ਮਿੰਨਤ ਕਰ ਰਹੇ ਇੱਕ ਤਾਂ ਕਦੀ ਸ਼ਰਾਬ ਦੇ ਨੇੜੇ ਨਾ ਜਾਣਾ ਇਸ ਸ਼ਰਾਬ ਨੇ ਮੇਰੀ ਸਹਿਣ ਨੂੰ ਪਰਦੇਸ ਹੀ ਯਤੀਮ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਉਹ ਮੈਂ ਕੁਰਬਾਨ ਜਾਵਾਂ ਮਾਲੀ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਕੂਕਾਂ ਮਨਜ਼ੂਰ ਕਰੇ ਔਲਾਦ ਦੀਆਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਵੇਖੋ ਟੁਰਦੀ ਟੁਰਦੀ ਬਾਬਾ ਜੀ ਆਈਏ ਬਾਬੇ ਦੇ ਕੋਲ ਮਿਲਣ ਵਾਸਤੇ ਬਾਬਾ ਮਿਲੇ ਨਹੀਂ ਤੇ ਇੱਕ ਫੌਜੀ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿ ਮੇਰਾ ਬਾਬਾ ਕਿੱਥੇ ਲੱਥਾ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਮਾਫ਼ ਕਰ ਦੇਣਾ ਇਸ ਕੋਈ ਐਸੀ ਝਿੜਕ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਸੈਣ ਦਾ ਮੂੰਹ ਜਾ ਕੇ ਗਰਮ ਰੇਤ 'ਤੇ ਲੱਗਾ ਸੈਣ ਦੇਖ ਕੇ ਅਦੀ ਮਾਰ ਤਾਂ ਲਿਆ ਹੁਣ ਦੱਸਾਂ ਮੇਰਾ ਬਾਬਾ ਕਿੱਥੇ ਲੱਥਾ ਹੈ ਇਹ ਬਗੈਰ ਦੇਖ ਕੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਤੀਰ ਮਾਰਨਾ ਜਿਸ ਪਾਸੇ ਤੀਰ ਜਾਵੇ ਸਮਝੀ ਉਹ ਤੇਰਾ ਬਾਬਾ ਹੈ ਟੁਰਦੀ ਟੁਰਦੀ ਆਈਏ ਹੁਣ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਛੋਟੀ ਔਲਾਦ ਹੈ 4 ਸਾਲ ਦਾ ਬੱਚਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿਤਨਾ ਜੇ ਉਹਦੀ ਹੀ ਹੋਵੇ ਟੁਰਦੀ ਟੁਰਦੀ ਆਈਏ ਪਿਓ ਦੇ ਸੀਨੇ ਤੇ ਸੰਬੰਧੀ ਆਦੀ ਆਈ ਬਾਬਾ ਜਨ ਸੀਨਾ ਲੱਭਦੀ ਰਹੀਏ ਤੀਰਾਂ ਦੀਆਂ ਕਾਨੀਆਂ ਲੰਬੀਆਂ ਨੇ ਸੈਣ ਦੇ ਬਾਜ਼ੂ ਛੋਟੇ ਹਨ 2 ਕਦਮ ਪਿੱਛੇ ਹਟ ਕੇ ਬਾਬੇ ਦਾ ਹੱਥ ਚਾ ਕੇ ਬਾਜ਼ੂ ਬਾਬਾ ਇਹ ਲੋਕ ਤੈਨੂੰ ਕਿਉਂ ਮਰਿੰਦੇ ਹਨ ਦੇਖੇ ਤੈਨੂੰ ਬਛੜਾ ਮੈਂ ਜ਼ਹਰਾ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਜੋ ਹੋਇਆ ਬਾਬਾ ਇਹ ਕੌਣ ਲੋਕ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਭਜਨ 2 ਕਦਮ ਪਿੱਛੇ ਹਟ ਕੇ ਦੀ ਬਾਬਾ ਉੱਥ ਲੱਗੇ ਮੈਨੇ ਜਿੱਥੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਨਾ ਹੋਣ ਬਾਬਾ ਜੀ ਇਹ ਬਗੈਰ ਨਰਾ ਸ਼ਰਾਬ ਦੇ ਨਸ਼ੇ ਜੁੱਤ
अंगल ते खंजर घुमांदा हुंदा है, पत्थर ते मार दंदा है। कोल आके दा हुसैन सुजाग थी, इमाम दीवाजी बेहया मैं जानना तू कौन है ते मैं कुछ ना आदा, ए कौन है बादशाह मैं मेरी धी है, आदा एडे औखे वेले धी नू छड्या है। इमाम दीवाजी बेहया पीवा ते खवेल होवे, धियां कुबुलावन दी लोड़ नहीं पौंदी, धियां आपे आवेंदियां ने, आदा सू तू भेजना या मैं भेजा। इमाम आखे मसूमा टुर जाए जालिम जुलम करे सी, सैन हाथ जोड़ के बाबा इमाम बन के हुक्म ना देवे, मैं तेरा सजदा वेखने मैं मदीने जाके सुगरा नू सारे हालात भजने सामने बगैर था। इस पहली जरा मारी है सैन हाथ जोड़ के दी ना मार, साडा परदेसी इलावा कोई नहीं रह गया। इस बगैर दूसरी जरा मारी है सैन हाथ जोड़ के आ दिए, जे नहीं रुकदा तू है जालिम तेरी मेहनत करे दिया तेरी भी को बगैर बाज नहीं आ रहा। सैन टुरदी सामने आइए, इधर पासे हाथ जोड़ के दिए, मैं पीऊ दे बाद इस दुनिया ते जिंदा रह के क्या करने चला खंजर, मैं पीऊ दे गले ते गले अपना सबके देखना जी हाई जरे हाई तई हाई नहीं कैसे। इस बगैर देखे बच्ची बाज नहीं आ रही, हुण तुहाडे कोल माफी मंगे। इस बगैर खंजर हार ना लाया, खब्बा हाथ सैन दे सरत रखे आए, फुल जी शहजादी वाला ना चवी गई है। इस बगैर छिड़ कैसी दिती है, अगर बच्चे नु कोई वड्डा मारे बच्चा दौड़दे अपने वड्डे नु बुलावण वास्ते, सैन दा वस नहीं चलिया। दरिया फरात दे पास दौड़िए, रोह कह दिए चाचा अब्बास ओ कल्ला कित सुता है, मेरा बाबा ही कल्ला पिया मरींदा ही। इस बगैर तेरवी जरा मारिए, बैंड बुलंद होया कद को तलल हुसैन बे करबला। इस बगैर दे हाथ मौला दो सारे मसूमा सामने आके पिट के आ दिया, हाथ काट मैंने पियो क्यों जालिम जुल्म करे ना है, हाथ काट मैंने पियो दिया जुल्फा जा क्यों जालिम जुल्म करे ना है, इंया पर दे दारा भैणा को इंया पर दे दारा भैणा को हुण वीर दिलाश ते आवण दे। हजे जे हजे तई मातम नहीं कर सके, इमाम हुसैन बादशाह शहादत तो पहले खैमे च वापस आए ने। चार साल दी धी नू चाहे धी दा बहुत सच्चे के गल केड़ी कीती है, मैं मौत दे पासे प्यावे ना मैं वापस मुड़ के वलना, माता मौत दे पासे प्यावे ना मैं वापस मुड़ के वलना, नहीं तू सबर दे विच जिद ना करी तेनू पिउदा सीना लबना, नहीं जिथे आखण फुफियां सम पावे जिथे आखण फुफियां सम पावे, भावे शाम वाला जिंदा होवे फातिमे हुसैन।